अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम मोहम्मद नसीम वल्द मोहम्मद हबीब है। हम रहमी खां से आए हैं। तो ये मेरी बेटी को प्रॉब्लम था लोअर बैक पेन का, और वो टांग में दर्द जाता था। हमने बहुत ट्रीटमेंट कराया। लाहौर से हम जुवेद मिर्ज़ा के पास गए हैं, तो उसने फिज़ियोथेरेपी की है। फिर डॉक्टर मायदा है, उसके पास गए हैं, उसने भी फिज़ियोथेरेपी की है। कुछ मतलब अच्छे ढंग से इलाज नहीं है, कुछ भी नहीं किया उनके पास। हम अब इनके पास आए हैं तो उन्होंने हमारी प्रॉपर एडजस्टमेंट की है, जिससे हम सेटिस्फाई हैं और बेहतर महसूस कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमें बहुत फ़र्क है।